कोल्ड और कफ के साथ फीवर आ जाना। दोस्तों कई लोगों में क्या होता है कि कोल्ड होते ही या कफ होते ही फीवर होने लग जाता है। दोस्तों अगर ऐसी कंडीशन है तो आपको जो है 2 होम्योपैथिक मेडिसिन का जो है कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल करना है। पहली मेडिसिन है नेट्रम सल्फ 6x और दूसरी मेडिसिन है फेरम फोस 6x। दोनों मेडिसिन की 2-2 गोली, अगर बच्चा है तो उसको 2-2 घंटे के अंतराल पे देनी है। अगर कोई बड़ा है, वयस्क है, तो उसको आपको 4-4 गोली दिन में 3 या 4 बार रिपीट करनी है। 1-2 दिन के अंदर ही जो है ये जो फीवर आ रहा है ये पूरी तरह से जड़ से ठीक हो जाए।